आज हम लोग पढ़ेंगे बर्ड्स नेम। आज हम लोग पढ़ेंगे बर्ड्स नेम, चिड़ियों के नाम। चिड़ियों के नाम। करो मतलब कौवा, करो मतलब कौवा, पिजन मतलब कबूतर, पिजन मतलब कबूतर, पैरट मतलब तोता, पैरट मतलब तोता, डक मतलब बतख, डक मतलब बतख, हैन मतलब मुर्गी, हैन मतलब मुर्गी, कॉक मतलब मुर्गा। कॉक मतलब मुर्गा। आप पढ़ पाइएगा, पढ़ के सुनाइए यहाँ से। करो मतलब कौवा, पिजन मतलब कबूतर,